गाइस, क्या आप लोगों को पता है एरोप्लेन को अपना रास्ता कैसे पता चलता है? चलिए जानते हैं इस वीडियो में। फैक्ट नंबर 1, हवाई जहाज का भी अपना रास्ता होता है। एक फिक्स रास्ता होता है जिसके द्वारा हवाई जहाज उड़ान भरते हैं। नंबर 2, पायलट को रास्ता बताने के लिए रेडियो और रडार का प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा एयर ट्रैफिक कंट्रोलर होते हैं जो पायलट को रास्ता बताते रहते हैं कितनी ऊंचाई पर उन्हें हवाई जहाज को उड़ाना है। नंबर 3, हवाई जहाज का अपना एक रास्ता होता है जो हमेशा इन एयर ट्रैफिक कंट्रोलर के रेंज में होता है। इससे पहले आपको इन्फॉर्मेशन बताते हैं तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। इस इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए यूट्यूब हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट्स करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।